लेफ्ट हैंड ड्राइव ट्रक आयशर का बाहर जा रहा है, बोले सऊदी जा रहा है, मतलब इंडियन मैन्युफैक्चर्ड, इंडिया मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है और बाहर एक्सपोर्ट कर रहा है। वाओ नाइस। लेफ्ट एक बटन, लेफ्ट हैंड ड्राइव बाहर जा रहा है। बाहर जा रहा है, किधर पे? सऊदी। सही है यार। कैसा लग रहा है? मज़ा आ रहा है, डर नहीं लग रहा? अच्छा सही है, सही है। सपोर्ट करते रहिए गाइस, कीप सपोर्टिंग।